कैसे हैं आप लोग? अच्छे होंगे। सर्दियों का मौसम फ्रेंड शुरू हो चुका है। सर्दियों के मौसम में बहुत लोगों को सर्दी खांसी का प्रॉब्लम होता है। तो आइए मैं आज एक ऐसी रेसिपी बताती हूँ जिसे सुबह सुबह 1 चम्मच लेने से सर्दी खांसी का प्रॉब्लम नहीं होगा। इसके लिए मैंने सामग्री ये ली है, आइए मैं ये मैंने 50 ग्राम अदरक को पीस लिया है मिक्सी में। ये मैंने जीरा 50 ग्राम पीस लिया है। ये मेरी कच्ची हल्दी है 50 ग्राम। ये मैंने सरसों तेल लिया है 50 ग्राम। ये मैंने 2 बड़े चम्मच घी लिए हैं। ये मैंने 250 ग्राम के लमसम में गुड़ लिया है, तो मीठा होना चाहिए थोड़ा। ये थोड़े से किशमिश हैं। इसमें मैंने आलमंड, नारियल और काजू इन सबको क्रश कर लिया है, जिससे स्वाद अच्छा आएगा तो बच्चे खाएंगे। आइए फ्रेंड इसे हम बनाना शुरू करते हैं। ये देखिए फ्रेंड, मैंने कढ़ाई को चढ़ा दिया है, गैस ऑन कर दिया है। ये हमारी कढ़ाई गर्म हो गई है। इसमें हम सरसों का तेल डाल देंगे। सरसों तेल में ही वो मसाला अच्छे से भुनाएगा, इसलिए हम सारे सरसों का तेल डाल दूंगी मैं इसमें। सरसों तेल जब हमारा थोड़ा गर्म हो जाएगा तो इसमें मैं मसालों को डालूंगी। ये देखिए फ्रेंड, हमारा ये भुना गया। अब हम इसमें गुड़ डाल देते हैं। गुड़ जब हमारा पक जाएगा तो इसमें हम ड्राई फ्रूट्स और घी डालेंगे। थोड़े मीठे हमने इसलिए किए हैं क्योंकि बच्चों को भी खाना है, इसलिए हमने थोड़े इसको मीठे किए हैं। आप चाहें तो कम गुड़ भी डाल सकते हैं। इसे हम पकने देते हैं। गुड़ जब तक हमारा पकेगा नहीं तब तक ये रेडी नहीं होगा। देखिए फ्रेंड, हमारा गुड़ भी इसमें मिल चुका है। अब इसमें हम जो ये ड्राई फ्रूट्स किए थे उसे डाल दूंगी मैं, और उसे भी अच्छे से मिला दूंगी। इसमें चाहें तो आप छुहाड़ा पीस कर भी डाल सकते हैं। मैं इसमें किशमिश डाल दूंगी। अब इसमें मैं घी डाल दूंगी। और इसे मैं अच्छे से चला लूंगी। ये देखिए फ्रेंड, ये बहुत ही फायदेमंद होता है। ये बच्चों को सुबह सुबह दीजिए, बच्चों को सर्दी खांसी नहीं होगी। इसे जो है ना गर्भवती, इसे जो है लेडीज भी खा सकती हैं, खास करके जिन्हें अभी बच्चा हुआ है वो प्रसूति तो खाएंगे, तो उनके लिए बहुत फायदेमंद है और बहुत ही अच्छा है। हलवे की तरह देखिए कितना अच्छा तैयार हो गया। इसे आप 1 सप्ताह, इसमें घी ज़्यादा डालेंगे तो 15 दिन आप स्टोर करके रख सकते हैं। बिल्कुल ही मेहनत नहीं है और झटपट तैयार है। अब देखिए फ्रेंड, अब ये हमारा अच्छे से मिल चुका है। अब ये 1-2 मिनट चलाने के बाद हम गैस को बंद कर देंगे। ये हमारा देखिए बिल्कुल ही रेडी हो चुका है। तो फ्रेंड, इसे जरूर बनाइए, ट्राई कीजिए। बच्चों को, बूढ़ों को, सभी को दीजिए ठंडी में। ये बिल्कुल ठंडी नहीं लगेगी, इससे सर्दी खांसी नहीं होगी। और फ्रेंड, यदि आपको पसंद आए तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करना और बेल आइकन की घंटी दबाना मत भूलिएगा फ्रेंड। मैं फिर मिलूंगी आपके साथ अन्नपूर्णा रेसिपी में नए रेसिपी के साथ। बाय फ्रेंड।